हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों सर्दियों का मौसम आने लगा है और इसके साथ ही आ गया है एक प्रॉब्लम। वो है जुकाम, सर्दी, खांसी, सर दर्द, बदन दर्द या हल्का बुखार। ये हर घर में हर किसी न किसी को तो जरूरी हो जाता है और अक्सर बच्चों को ये समस्या बहुत होती है। तो बच्चों को हम दवाइयाँ भी नहीं देना चाहते और हम खुद भी इस छोटे-छोटे जुकाम, खाँसी के लिए बहुत सारी दवाइयाँ नहीं खाना चाहते। तो ऐसे में काम आते हैं घरेलू नुस्खे। तो ऐसा ही एक दादी माँ का नुस्खा आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि सर्दी, जुकाम, खाँसी, बुखार, गले में खराश, सर दर्द, बदन दर्द, इन सभी चीज़ों में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने गैस पे एक पैन रख लिया है। अब इसमें डाल देंगे 1 गिलास पानी। और इस काढ़े की सबसे अच्छी बात यह है कि स्वाद में मीठा होता है, तो बच्चों को भी आप आराम से दे सकते हैं। तो अब सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक इतना बड़ा टुकड़ा गुड़ का। आप तोड़कर भी डाल सकते हैं, पर मैंने सबसे पहले इसलिए डाल दिया है ताकि ये घुल जाए जब तक पानी गर्म होगा। और गुड़ की तासीर गर्म होती है, तो ये सर्दी, जुकाम, बुखार ऐसी चीज़ों में आपको फ़ायदा देता है, शरीर को गर्मी देता है, साथ ही साथ काढ़े का स्वाद भी अच्छा कर देता है। अगली चीज़ दोस्तों, हम डालने वाले हैं 1 छोटी चम्मच भर के अजवाइन। अजवाइन भी गर्म होती है तासीर में और सबसे ज़्यादा अच्छा काम करती है अगर आपको बलगम वाली खांसी है, छाती में कफ जमा हो गया है, तो उसे निकालने में अजवाइन बहुत मदद करती है। तो सर्दी, जुकाम, खांसी या हल्का बुखार ऐसी कोई भी समस्या हो, अजवाइन भी आपको ज़रूर डालना है इसमें। अगला इंग्रेडिएंट है 5 से 6 पत्तियां तुलसी की। अगर आपके पास तुलसी की पत्ती नहीं है, तुलसी का पाउडर है, तो वो भी डाल सकते हैं। बहुत से लोगों ने मेरे पिछले जुकाम और सर्दी वाली वीडियोस पे क्वेश्चन पूछा है कि हमारे घर में तुलसी नहीं है तो हम क्या करें। अगर आपके घर में नहीं है तो आसपास या किसी पड़ोसी के घर से आपको मिल सकते हैं पत्ते, तो आप ले लें। नहीं मिल सकते हैं तो आप इसके बिना भी इस काढ़े को बना सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। और दूसरा सवाल होता है लोगों का कि हमें डायबिटीज है तो हम गुड़ या शहद मिलाकर कैसे काढ़े को पिएं। तो अगर आपको डायबिटीज है तो आप गुड़ या शहद इसमें ना डालें, उसके बिना ही आप इसको बनाएं, तब भी आपको पूरा फायदा होगा। सिर्फ आपको स्वाद थोड़ा कम अच्छा लगेगा। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमें इसमें डालना है 1 चम्मच सौंठ पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। ये अदरक का सूखा हुआ पाउडर है। अगर ये है तो आप यही डालें क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा कंसंट्रेटेड होता है। अगर आपके पास ये अदरक का सूखा हुआ पाउडर नहीं है तो आप ताजी अदरक भी करीब 1 चम्मच भर के कद्दूकस करके इसमें डाल सकते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट दोस्तों जो मैं इसमें डाल रही हूँ वो है यहाँ पे 4 लौंग। लौंग भी खांसी में बहुत ज़्यादा आराम करती है, साथ ही साथ तासीर इसकी गर्म होती है। सभी चीज़ें हम वो इस्तेमाल कर रहे हैं जो गर्म होती हैं, जो सर्दी, जुकाम, बुखार को दूर करें और शरीर से कफ को निकालें। तो इनमें से कोई भी समस्या हो, ये काढ़ा सब में काम करेगा। तो 4 लौंग मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं और इसके बाद 4-5 दाने हम डाल रहे हैं काली मिर्च के। अगर आपको सर्दी, जुकाम, खांसी या बलगम वाली खांसी है तो इतने इंग्रेडिएंट्स काफ़ी हैं इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए। पर काफ़ी लोगों को जुकाम के साथ उनके शरीर में हरारत यानी कि हल्का बुखार रहता है, गर्म हो जाता है शरीर। तो अगर आपको हल्के बुखार जैसी समस्या भी है तो आप इसमें एक छोटी इलायची यानी कि हरी इलायची भी डाल दें। मैंने हल्का सा इसको दबा के क्रैक कर दिया है और अब मैं इसको भी इसमें डाल दे रही हूँ। और 2 चुटकी बराबर हम इसमें डाल रहे हैं हल्दी पाउडर, क्योंकि हल्दी एंटीबायोटिक होती है। ये आपको जो गले में इन्फेक्शन, सूजन या दर्द, खराशें हो जाती है, उनको ठीक करने के लिए बहुत राहत देगी। तो अगर आपको ये समस्या भी है खराशें और गले के इन्फेक्शन की, तो आप इसमें 2 चुटकी हल्दी पाउडर भी ज़रूर डालें। अब काढ़े को हमें धीमी आंच पर तब तक उबालना है जब तक कि इसकी क्वांटिटी हाफ ना रह जाए। यानी कि अगर आपने 1 गिलास पानी लिया है तो काढ़ा तब तक उबालें जब तक कि ये आधा न रह जाए। तो चलिए पहले इसको उबल जाने देते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आप उसको कितना और कब पीना है और बच्चों को कितना देना है। दोस्तों जब आपको सर्दी, जुकाम इस तरह की समस्या, खांसी होती है तो गले में खराशें हो जाती हैं, गले में दर्द होता है, कई बार गला बैठ जाता है, आवाज़ नहीं निकल रही होती है, तो काढ़ा तो आपको पीना ही है। साथ में एडिशनली आप एक और उपाय कर सकते हैं। आप हल्का गुनगुना पानी ले लें 1 गिलास और उसमें डाल लें 1/4 टेबल स्पून करीब नमक, सादा नमक जो आप खाने में इस्तेमाल करते हैं, और उसी में डाल लीजिए आप 1/4 टेबल स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी अगेन एंटीबायोटिक है। नॉर्मली आप सिर्फ नमक और गुनगुने पानी से गरारे करते हैं, इसमें हल्दी अगर आप ऐड कर लेंगे तो ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है। और आप इस नमक और हल्दी वाले गुनगुने पानी से दिन में 2-3 बार गरारे करें। आपके गले में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो, दर्द हो, खराशें हो, गला बैठ गया हो, मीन्स थ्रोट की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, एक ही दिन में आपकी ठीक हो जाएंगी। ज़्यादा है तो 3-4 बार तक कर लें, कम प्रॉब्लम है तो सुबह या शाम 2 बार करना भी काफ़ी होगा और इतने में आपके गले से रिलेटेड हर प्रॉब्लम बहुत आसानी से ठीक हो जाएगी।
आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है दोस्तों तो लाइक बटन जरूर हिट कर दीजिए। और सर्दी का मौसम है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों परिवारजनों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप सब जगह पे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो कुछ देर बाद दोस्तों काढ़ा जो है हमारा उबल कर क्वांटिटी में आधा हो गया है, यानी कि हाफ रह गई है क्वांटिटी। इस समय पे काढ़ा बिल्कुल तैयार है और इतनी देर में सभी इंग्रेडिएंट्स का अर्क बहुत अच्छे तरीके से इसमें आ जाता है। तो चलिए अब गैस को कर देते हैं बंद। तो सबसे पहले इस काढ़े को हम छान लेते हैं। और किसी भी काढ़े को बनाते वक्त आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि काढ़ा आप कभी भी एक दिन से ज़्यादा का ना बनाएं। मतलब एक बार में इतना बनाएं कि आप सुबह से शाम तक में उसको पी लें। कभी भी रखा हुआ या पुराना ना यूज़ करें। इस काढ़े को आपको जब भी पीना है तो हल्का गुनगुना पीना है। अगर आप थोड़ा तेज़ गर्म पी सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन गुनगुना आपको ज़रूर पीना है। ठंडा पीने से आपको उतना फ़ायदा नहीं मिलेगा। दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखने की ये है कि अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चे गर्म नहीं या गुनगुना नहीं पी पाएंगे, कोई बात नहीं, उनको आप नॉर्मल टेम्परेचर का ही दे दें। तीसरी बात, इस काढ़े को आप दिन में मैक्सिमम 3 बार पी सकते हैं। अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो सिर्फ इतनी सी क्वांटिटी आप दें। मतलब कि ये जितना काढ़ा है इसकी 1/4 क्वांटिटी, एक बार सुबह एक बार शाम को। लेकिन अगर कोई बड़ा पी रहा है तो जितनी क्वांटिटी आपको आधा कप करीब जो दिख रहा है, ऐसा आप सुबह दोपहर शाम 3 बार पी सकते हैं। और जब आप रात को सो रहे हैं तब आखिरी चीज़ अगर आप ये काढ़ा पीते हैं और उसके बाद ओढ़कर ढककर सो जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। रात भर के बाद सुबह आपको बहुत ज़्यादा अपनी कंडीशन में फ़र्क नज़र आएगा। जैसे ही आपको सर्दी जुकाम की हल्की सी शुरुआत होती है उसी दिन आप इस काढ़े को 1 से 2 बार अगर दिन में पी लेंगे तो तुरंत ही आपका ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आपका ज़्यादा बढ़ चुका है तो भी आप इसको 2 दिन पीजिए, पूरी तरीके से आप ठीक हो जाएंगे। और ये मैं बहुत टाइम से अपने घर में इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है। मेरे इस तरह के सभी घरेलू नुस्खे देखने के लिए दोस्तों घरेलू नुस्खे प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दिया है, उस पर क्लिक करके आप सभी को देख सकते हैं। अगर आज का वीडियो, आज का नुस्खा आपको पसंद आया है तो लाइक बटन हिट कर दीजिए, फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।